कहते हैं कि काली शक्तियां एकांत में अपना प्रभाव दिखाती हैं, अंधकार में, सुनसान जगहों में, जब आप अकेले हों तब। लेकिन काली शक्तियों और प्रेतात्माओं के मैनिफेस्टेशंस, उनकी उपस्थिति को हम मानव इस छोटे दायरे में बांध नहीं सकते। दुनिया भर में ऐसी कई पैरानॉर्मल घटनाएं हुई जो दुनिया के उजाले में लोगों ने देखी है, जिन घटनाओं को लोगों की भीड़ ने प्रत्यक्ष देखा है। आज हम आपको हमारे अपने देश के ही, भारत के ही उन 5 रेलवे स्टेशन के बारे में बताएंगे जहां अनायास ही, फ्रीक्वेंटली, कईयों बार काली शक्तियों, प्रेतात्माओं द्वारा जीवित लोगों को सताया गया है। ये 5 रेलवे स्टेशन पूरे भारत में बदनाम है भूतिया रेलवे स्टेशन के नाम से। तो तैयार हो जाइए आभास करने के लिए इन काली शक्तियों का। नंबर 1, बेगुनकोडोर रेलवे स्टेशन, पश्चिम बंगाल। भूथा रेलवे स्टेशन की बात करें तो पश्चिम बंगाल का बेगुनकोडोर रेलवे स्टेशन सबसे कुख्यात माना जाता है। साल 1967 के बाद से ही इस रेलवे स्टेशन को बंद रखा गया है। यहाँ प्रेतात्माओं की उपस्थिति के खौफ का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि पिछले 42 साल से इसे खोला नहीं गया था। कहा जाता है कि यहाँ पर रेलवे स्टाफ को सफेद साड़ी में घूमती एक प्रेत योनि की महिला दिखाई देती है। लोगों का कहना है कि स्टेशन पर अकेले में जो भी जाता है उसकी जान खतरे में पड़ जाती है। हालांकि इस रेलवे स्टेशन को ममता सरकार ने 2009 में खोलने का फैसला किया था। नंबर 2, बरोग स्टेशन, शिमला। बरोग सुरंग के निकट मौजूद शिमला का बरोग रेलवे स्टेशन काफी मनहूसियत से भरा है। कहा जाता है कि यहाँ एक इंजीनियर के प्रेत का वास है। इस सुरंग का निर्माण कर्नल बोरोग ने करवाया था। कहा जाता है कि यहाँ एक इंजीनियर ने अन्य कर्मचारियों के सामने अपमानित होने के बाद आत्महत्या कर ली थी। जब वह सुरंग का निरीक्षण करने जा रहा था तब उसने खुद को गोली मार ली थी, लेकिन उसके बाद उसकी लाश को उसी सुरंग के पास दफना दिया गया था, जिसके बाद से ही ये कहा जाता है कि उसकी आत्मा स्टेशन के इर्द गिर्द घूमती रहती है और लोगों को सताती है। नंबर 3, रविंद्र सरोवर मेट्रो स्टेशन, कोलकाता। रविंद्र सरोवर मेट्रो स्टेशन को कोलकाता का सबसे खतरनाक और भूतहा स्टेशन माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि रेलवे ट्रैक पर एक लड़की ने आत्महत्या कर ली थी, जिसके बाद से ही वहां पर उसकी आत्मा इधर उधर भटकती रहती है। उस स्टेशन से गुजरने वाले लोगों का मानना है कि जब इंसान अकेले पड़ जाता है तो यहाँ पर कई तरह की अजीब सी आवाजें लोगों को सुनाई देती है। नंबर 4, द्वारका सेक्टर 9 मेट्रो स्टेशन, दिल्ली। दिल्ली में काफी फेमस मेट्रो स्टेशन है द्वारका सेक्टर 9। यहाँ से गुजरने वाले लोगों का मानना है कि यहाँ एक भूतनी का डेरा है। लोगों का कहना है कि यहाँ एक सफेद साड़ी में भूतनी अक्सर दिखती है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि कभी कभी तो यह भूतनी कारों का पीछा भी करती है। इस मेट्रो स्टेशन से रात में सफर करने वाले कई तरह की बातें करते हैं। कहा जाता है कि इस भूतनी ने एक स्कूल जाने वाली लड़की को भी मार दिया था। नंबर 5, एमजी रोड मेट्रो स्टेशन, गुड़गांव। गुड़गांव के एमजी रोड मेट्रो स्टेशन को भी भूतहा मेट्रो स्टेशन माना जाता है। लोग कहते हैं कि यहाँ एक दुर्घटना में एक महिला की मौत हो गई थी, तभी से उसकी आत्मा यहाँ भटकती रहती। कई लोगों ने तो सामने से उसे देखा है। कहते हैं कि ये प्रेतनी लोगों को अचानक पीछे से आकर डराती है। लोग कहते हैं कि इसका डराने का तरीका और भूतों से अलग होता है। दोस्तों, विज्ञान भूत, प्रेत और आत्माओं पर विश्वास नहीं करता, पर क्या विज्ञान भगवान की उपस्थिति को झुठला सकता है? अगर नहीं तो फिर विज्ञान को क्या अधिकार होना चाहिए आत्माओं और पिशाचों के अस्तित्व को नकारने का? आप ही बताइए। कमेंट सेक्शन आपके लिए है। धन्यवाद। और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे पेज इंडिया ट्रेंड्स को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।